सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। सो क्या हाल है भाइयों के, होप करता हूँ सभी मस्त होंगे। और हाँ, क्या हाल चाल है कमेंट में भी बता दीजिए। सो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि अगर आपके बोया BY M1 माइक में बैकग्राउंड नॉइज आ रहा है तो उसे कैसे हटाएं, मतलब वो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करें, बैकग्राउंड नॉइज प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करें। मैं आपको 2 पॉइंट बताने वाला हूँ, कोई सा भी मिस मत कर दें, दोनों काफी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए वीडियो बिना कोई टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फर्स्ट पॉइंट के बारे में कि हमारा माइक ओरिजिनल है या फेक। आपको सबसे पहले यही चेक करना है कि हमारा माइक ओरिजिनल है या लोकल। तो आप कैसे चेक कर सकते हो? देखो, मेरे पास 2 माइक नहीं है, मेरे पास सिर्फ 1 माइक है, वो भी ओरिजिनल। अगर मेरे पास कोई फेक माइक होता तो मैं आपको वीडियो बनाकर दे देता। देखो, आप क्या कर सकते हो, आपको यूट्यूब पर जाना है, देन आपको सर्च करना है कि बोया BY M1 माइक ओरिजिनल एंड फेक। वहाँ पर आपको काफी वीडियो मिल जाएंगे यूट्यूब पर, तो उसमें से आपको कोई एक वीडियो देख लेनी है, देन आपको पता चल जाएगा कि हमारा माइक ओरिजिनल है या फेक। ओरिजिनल या फेक पता चलने के बाद आपका माइक अगर ओरिजिनल है तो आप ये वीडियो एंड तक देखते रहिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपका माइक लोकल है तो भाई कुछ भी नहीं हो सकता, आप चेंज कर। हाँ, तो अब बात कर लेते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। तो देखो, दूसरे पॉइंट जानने से पहले आप अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए, देन अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो अभी कभी लाइक कर दीजिए, और हाँ, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। तो देखो, अब बात कर लेते हैं सेकंड पॉइंट के बारे में। देखो, आप चाहे वीडियो इंडोर में शूट करते हो या मेरी तरह आउटडोर में, आपको कोशिश करनी है कि भाई जब आपके बैकग्राउंड में ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है तब आपको वीडियो रिकॉर्ड नहीं करनी है। आपको कोशिश करनी है कि जब बैकग्राउंड में कम नॉइज़ आ रहा है तब आपको वीडियो रिकॉर्ड कर लेनी है। क्योंकि भाई देखो, जब ज़्यादा नॉइज़ आता है तो ये बोया BY M1 माइक अपने आप कैप्चर कर लेता है। अगर कम नॉइज़ आता है तो वो ये अपने आप कैंसिल कर देता है भाई। तो आपको कोशिश करनी है कि आप कम नॉइज़ में ही वीडियो रिकॉर्ड करो, जब ज़्यादा नॉइज़ है आप मत करो वीडियो। कोशिश करो कि कम नॉइज़ में वीडियो शूट हम करें। तो देखो, मैं आपको एक लाइव प्रूफ दिखा देता हूँ कि किस तरीके से इसमें नॉइज़ कैंसिल होता है। देखो, जब मैं चुप हो जाऊँगा, आप देखना फिर कितना नॉइज़ इसमें आता है। आप देख सकते हो भी इसमें काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ आया होगा क्योंकि मैं एकदम चुप हो जाता। देखो, मैं आपको एक साथ साथ टिप्स भी दे देता हूँ। आपको भाई लगातार बोलना है, अपने माइक में लगातार बोलना है, आपको कहीं पर भी नहीं रुकना। आप स्क्रिप्ट कर लीजिए, देन आप लगातार बोलिए, आपके माइक में ज़्यादा नॉइज़ नहीं आएगा भाई। और हाँ, अगर आप लगातार नहीं बोल सकते तो भाई आपको एडिटिंग में कट लगा देना, देन आपका काम हो जाएगा। तो आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ ही गया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, देन चैनल पर नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलता है आपसे किसी नई वीडियो नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें एंड बाय बाय।